हेलो फ्रेंड, आज मैं एक ऑनलाइन सोल्डिंग आयरन मंगाया हूँ 60 वॉट का। साथ में मुझे एक सोल्डिंग वायर मिला है और साथ में कुछ टिप्स दिए हैं लगाने के लिए। मैं बाय लिंक का डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, अगर आपको ख़रीदना हो तो आप खरीद सकते हैं वहाँ से। ये सोल्डिंग आयरन 300 का मिला है मुझे ऑनलाइन। इसका क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। सामने का जो 2 स्क्रू है टिप चेंज करने के लिए, आप खोलकर चेंज कर सकते हैं। तो चलिए इसको ऑन करते हैं। काफ़ी अच्छे तरीके से सोल्डिंग हो रहा है और डिसोल्ड भी काफ़ी अच्छे से हो रहा है।